सुगड़ कहलाना फोहड़ कहलाने से कहीं ज़्यादा बेहतर है। आज जी मैंने सारे लेफ़्ट ओवर सालन को मिला के ये बहुत ही लजीज किस्म का पुलाव बनाया। बहुत शानदार बना अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने इसको नवाबी पुलाव का नाम दिया, आप कोई भी नाम दे सकते हैं। अक्सर ऐसा होता है कि सालन बच जाते हैं और रिस्क को ज़ाया करना नाकदरी होती है रिस्क की, तो मामा इसे फ्रीज़ कर देती हैं, जो कि कभी सालन ना बना हो तो वैसे यूज़ हो जाता है, या चावलों में डाल लिया जाता है, या फिर शोरबे वाला सालन हो, दाल में बहुत ही लजीज लगता है, दाल बनाते वक्त डाल दें। तो इस तरह से ये मैं आपको आज पुलाव बनाना सिखा रही हूँ। इससे पहले मेरे चाहने वालों को, मेरे दुश्मनों को और छुप छुप के वीडियो देखने वाले रिश्तेदारों को अस्सलाम वालेकुम। सुन्नत नबवी है, धुले हुए बर्तन को दोबारा यूज़ करना है तो एक बार धो के इस्तेमाल करें। कढ़ाई मैंने धो ली है, आधा कप जितना घी डाला और उसमें एक बड़ा प्याज डाल के ना तो इसको इस तरह से फ्राई कर लिया था। 4 अदद हरी मिर्चें, एक टमाटर लिया था और दरमियाना टुकड़ा अदरक का लिया था। लहसुन हंडिया में भी था, वो जो सालन लेफ़्ट ओवर है तो मैंने वो नहीं डाला, काम ज़रा ईजी हो जाता है। ये थोड़ा सा पानी डाला था और बस अब इसमें आधा खाने का चम्मच खुश्क धनिया पाउडर, आधा खाने का चम्मच ज़ीरा पाउडर, क्वार्टर चाय का चम्मच अजवाइन जाएगी, आधा खाने का चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक खाने का चम्मच मैंने इसमें नमक डाला। तो ये तड़का सा हमारा रेडी हो गया। सालन जी एक दिन मटन आलू शोरबा बनाया था तो ये एक बाउल जितना बच गया था, इसको ऐसे ही फ्रीज़ कर दिया था। और एक दिन जो है बनाया था चिकन आलू शोरबा, तो वो भी इस तरह एक प्याली जितना बच गया था, वो भी फ्रीज़ कर दिया था। तो ये दोनों सालन मैं यूज़ करूँगी और बहुत ही मज़ेदार सा पुलाव बनाएंगे जो कि बिरयानी जैसे फ्लेवर में बनेगा, बहुत टेस्टी लगता है। कुकिंग विद पीस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाए। बहुत मेहनत से, बहुत गर्मी में आपके लिए वीडियोज़ बनाई जाती हैं, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें। यहाँ पर जी 2 खाने के चम्मच भर के बिरयानी मसाला पाउडर भी डाला था, आप कोई भी ले सकते हैं, होममेड भी ले सकते हैं या किसी भी अच्छे ब्रांड का ले लें, कोई मसला नहीं है। चावल मेरे पास आधा किलो थे, मैं आधा किलो चावलों से बना रही हूँ। जितने भी आपने बनाने हो कम ज़्यादा अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं। तो ये देखें, बहुत ज़्यादा इसे पकाने की ज़रूरत नहीं, बस पानी इसमें से ड्राई हो गया तो ये रेडी है। आधा किलो चावल पुराने बासमती भिगो कर रखे थे और 1 किलो मैंने पानी डाला है और ढक दिया था। जैसे ही पानी बॉयल होने लग गया तो अब हमने इसमें राइस डाल देने हैं जो कि भिगोए हुए थे, छान लेने। 20 मिनट मैंने भिगोए थे। फुल तेज़ आंच करनी है और इसका पानी हमने ड्राई कर लेना है। ये देखें, इस कंडीशन में मैंने पानी पहले चख लिया था और क्योंकि मैंने चेक किया था नमक वगैरह ठीक है, क्योंकि सालन में भी स्पाइसेस वगैरह ऐड थे तो मैंने बहुत सारे स्पाइसेस तो ऐड किए नहीं, लेकिन यकीन माने इसका टेस्ट, इसका फ्लेवर, इसकी खुशबू इतनी कोई ज़बरदस्त थी ना अल्हम्दुलिल्लाह। तो यहाँ पर जी हमारे घर आलू बुखारा ड्राई बहुत पसंद किया जाता है चावलों में, तो मैं ये डाल रही हूँ। 6 से 7 दाने डाल लें या 8-9 डाल लें, ये आपकी अपनी मर्ज़ी है। तो मैंने इसमें इस स्टेप पर जब इसमें थोड़ी थोड़ी नमी रहती थी तो ये डाल दिए थे आलू बुखारे। और अब जी बस दम लगाने का टाइम आ चुका है और ये कलर भी मैंने थोड़ा सा पानी में मिक्स किया था, तकरीबन क्वार्टर टीस्पून जितना, 1 खाने का चम्मच पानी में जो है वो मैंने घोल के ये ऐड कर दिया था। और अब रुमाल गीला कर लेंगे और उसको निचोड़ लेंगे, जस्ट उसमें नमी रह जाए तो वो ऊपर दे के 10 मिनट के लिए ना मैंने इसको बिल्कुल दम वाली फ्लेम पे दम लगा दिया था। और इतना प्यारा खिला खिला पुलाव बना था ना जी। चैनल आपने लाजमी सब्सक्राइब कर देना है, मुझे हौसला मिलता है आपकी हर नई फरमाइश पूरी करने का। और आजकल मेरी वीडियोस बहुत कम आ रही हैं, आपको पता है। कुकिंग विद पीस फेसबुक पेज है मेरा, मैं होम बिज़नेस भी करती हूँ, मेरी प्रोडक्ट्स माशाल्लाह ऑनलाइन भी सेल होती हैं, आप ऑर्डर भी कर सकते हैं। कुकिंग विद पीस फेसबुक पेज इसी यूट्यूब की डीपी वाला है, आप उसे फॉलो करके ऑर्डर भी कर सकते हैं। ये चेक कीजिए माशाल्लाह कितना ज़बरदस्त खिला खिला पुलाव बना है, लाजमी ट्राई कीजिएगा, रिस्क की नाकदरी ना किया करें। अब जी अक्सर लोग कमेंट्स में मुझे कहते हैं कि आप लेफ़्ट ओवर यूज़ करती हैं तो किसी गरीबों को दे दिया करें। तो डियर, गरीबों के लिए बचा हुआ नहीं बल्कि ताज़ा भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और हर चीज़ हम लोग फेसबुक पे शेयर नहीं कर सकते। ओके जी, अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़।